हेलो फ्रेंड्स, मैं शेफाली परियार आज आपका स्वागत करती हूँ मेरी प्रकृति चैनल में। मैं आपके साथ कनेक्ट हो रही हूँ यूट्यूब के माध्यम से। मैं आपके साथ कुछ ऐसी बातें शेयर करने आई हूँ, आयुर्वेदिक चीज़ें, जिससे आप अपने घर में होने वाली छोटी मोटी बीमारियों का आप अपने घर में ही इलाज कर सकते हैं। आप अपने किचन में यूज़ होने वाली चीज़ों से ही आप उसका इलाज कर सकते हैं। यस फ्रेंड्स, सबसे अच्छी चीज़ ये होती है आयुर्वेदिक चीज़ों की कि इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। आपको भी पता है आयुर्वेदिक चीज़ एक मेडिसिन ऐसी होती है जो कोई भी बीमारी का जड़ से उपाय कर देती है। हाँ, इसका रिजल्ट आने में थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन ये कोई भी बीमारी को एकदम जड़ से ख़त्म कर देती है। राइट? आपको भी पता है फ्रेंड्स कि आजकल ठंडी का मौसम चल रहा है, विंटर्स है, तो आए दिन हर घर में खांसी, जुकाम, सर्दी ये होता ही रहता है। बच्चे हैं, बड़ी एज के जो भी लोग हैं आपके घर में, ठीक है, हर किसी को खांसी, सर्दी, ये वायरल इन्फेक्शन अगर एक को होता है तो आपके घर में हर किसी को हो जाता है धीरे धीरे करके। ठीक है, मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ ऐसे 2 उपाय जिससे आपको सर्दी खांसी आपको एकदम जड़ से ख़त्म हो जाएगा। और वो इन चीज़ों से जो आप किचन में यूज़ करते हैं, जो आप डेली रूटीन लाइफ में यूज़ करते हैं। यस फ्रेंड्स, मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ कुछ ऐसे 2 उपाय जो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। आइए मैं बात करती हूँ इस उपायों का। आप करके देखिए फ्रेंड्स, आपको ज़रूर अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये मेरी अपनी अपनाई हुई चीज़ें हैं जो मैं खुद भी, मुझे सर्दी होती है, ज़ुकाम होता है, तो हम यही सब चीज़ें यूज़ करते हैं। मैं आयुर्वेदिक चीज़ों में बहुत ही ज़्यादा बिलीव करती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि ये कोई भी बीमारी है ना बहुत जड़ से ख़त्म कर देता है और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। राइट? आइए हम बात करते हैं ऐसे 2 उपायों की। उसमें से सबसे पहला उपाय है फ्रेंड्स, उसमें आपको क्या करना है, आपको अदरक ले लेना है। यस फ्रेंड्स, अदरक ले लेना, मैं आपको स्क्रीन पे बता रही हूँ। आपको जो जो चीज़ें लेनी है मैं आपको स्क्रीन पे बता रही हूँ, आप देखते रहिएगा। आपको अदरक ले लेना है, उसके छोटे छोटे पीस कर लेना है। उसके अंदर आपको सॉल्ट ऐड कर देना है, नमक, वो दोनों का आपको मिक्स कर देना है। वो आपको क्या करना है, उसके जो छोटे छोटे टुकड़े हैं, ठीक है, उसको आपको जीभ में रखना है। ठीक है, आपको जीभ में रख के उसका रस आप रखेंगे ना जीभ पे, तो उसका रस लेते रहिए। उससे क्या होगा, आपको सर्दी खांसी ये सब चीज़ में बहुत राहत मिलेगी, बहुत ही ज़्यादा। खांसी तो आपको मतलब बहुत ही कम हो जाएगी, उसका रस आपके गले में जाता रहेगा। और नमक ऐसी चीज़ आपको पता है जिससे बैक्टीरिया ख़त्म हो जाते हैं, वो बैक्टीरिया को किल कर देता है। ठीक है, आपको ये 2 चीज़ें करनी है। आपको दिन में 3 से 4 बार करनी है। 3 से 4 बार उसके टुकड़े लिए, आप जीभ पे रखिए। ठीक है, उसका कोई ऐसा गंदा टेस्ट भी नहीं है, आप रख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद मैं आपसे शेयर कर रही हूँ दूसरा एक उपाय। उसमें आपको क्या करना है, उसमें आपको शहद ले लेना है, हनी। ठीक है, उसको आपको हनी आधी चम्मच लेना है। आधी चम्मच लेने के बाद उसमें 3 से 4 ड्रॉप नींबू डाल देना है, लेमन, 3 से 4 ड्रॉप उसके अंदर ऐड करिए। दोनों को अच्छे से मिक्स कीजिए। उसके अंदर आप 1 चुटकी इलायची डाल दीजिए, इलायची, तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद सिरप जैसा एक बन जाएगा। ठीक है, उसको आपको क्या करना है, थोड़ा थोड़ा करके दिन में 2 बार लेते रहना है। दिन में 2 बार लीजिए, सुबह ले लीजिए, एक शाम के टाइम ले लीजिए। ठीक है, आपको 2 बार इसको लेते रहना है। फिर आपको 3 से 4 दिन के अंदर आप इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। यस फ्रेंड्स, 3 से 4 दिन के अंदर आपको इसका इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आपको खांसी जुकाम ये सब चीज़ें आपको एकदम जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आप करके देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने खुद भी किए हुए हैं, इससे बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्पफुल रहेगा। मैं आपके साथ कुछ ऐसी ही छोटी मोटी बीमारियों के इलाज लेके, आयुर्वेदिक इलाज लेके मिलती रहूँगी। तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स, टेक केयर।